कविता है धूल होते पिताओं के लिए। जब से देखा कुछ इस तरह देखा कि पिता और धूल साथ साथ दिखे, एक अजीब रिश्ते में बंधे हुए, एक दूसरे के साथ एक दूसरे को मात देते हुए। बालों, पलकों, कपड़ों पे समान रूप से बैठी ये धूल जमी रहती थी उनकी हथेलियों पे, भाग्य की रेखाओं को जैसे पाट देना चाहती हो अपनी कालिक से। ये थी उनके हर प्रयास में परेशानियों पे मुस्कुराती हुई, सांसों को जरा तेज करती हुई, टपकते पसीने में किरकिराहट भरती हुई। पानी के दो चार झपकों में ही निकल जाती थी बहुत सी धूल, और कुछ को झाड़ पोंछ कर निकाल देती थी माँ बाहर घर से। फिर भी रात में उठते पिता के ठोंसे सबूत थे सीने में बैठी धूल के। जहाँ नहीं पहुँच पाती थी माँ, जहाँ बेकार थे सारे नुस्खे उसके। घर में ऐसी कोई जगह न थी जहाँ एक कतरा धूल न मिले, पिता का जैसे एहसास कराती हुई, जो धीरे धीरे धूल हो रहे थे चीजों को बनाने बचाने के प्रयास में। धूल में बसा पिता का चेहरा इतना आम हो गया था कि वही पहचान बन गया था अब, और वह हर जगह होता, गेहूं के साथ चक्की के पाटों में पिसने से लेकर हमारी किताबों की इबारतों में दबने तक। यही था जो भर रहा था जोश हम में उस धूल भरे माहौल में। धूल होता हुआ, आंधियों हवाओं से जूझता हुआ, फिर भी अड़ा हुआ, जुटा हुआ अपनी कोशिशों में। उनके आते ही घर की दीवारें ज्यादा सुरक्षित हो जाती थीं कि उनका वजूद मजबूत घर था, दीवारों सा उठा हुआ, ऐसी दीवारें जो घट बढ़ सकती थीं हमारी ज़रूरतों के हिसाब से। जाड़ों में इस तरह झड़ती थी धूल खुद व खुद उनके शरीर से, जैसे पता बताती हो कि किस मिट्टी के बने थे वो। खैर, मिट्टी जो भी रही हो, इतना ज़रूर सोख लेती थी पानी कि नमी बनी रहती थी साल दर साल, कि पसीने की एक एक बूंद बारिश की तरह सींचती थी हमारी प्यास। रास्ते में चलते हुए जब भी मेरी आंखों में धूल आ जाती है, मेरा ध्यान पिता की ओर चला जाता है, जैसे धूल हस्ताक्षर हो उनका, जैसे लिखी हो एक एक कण में एक एक दास्तान।